सर हम अपने छोटे छोटे बच्चों को सूखी खांसी, कफ वाली खांसी, ठंड लग जाना, छींके आना, जुकाम हो जाना, इसमें एंटीबायोटिक और एंटी एलर्जिक देना शुरू कर देते हैं। जबकि आयुर्वेदा में एक बहुत ही गजब का चूर्ण है जो बड़े बड़ों की पुरानी खांसी को भी ठीक कर देता है, और वो है सीतोपलादी चूर्ण। बच्चे को एक चुटकी चूर्ण लें, उसको शहद में मिलाएं और दिन में 2-3 बार दे दें। अगर बड़ा है तो 1 टीस्पून शहद में मिला के दे दें। अगर आपके पास शहद अवेलेबल नहीं है तो आप मलाई के साथ भी दे सकते हैं। ये आपको किसी भी केमिस्ट या पंसारी की दुकान से इजीली मिल जाएगा।